नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी विथ रहीस में। दोस्तों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रहा है कि आयोग जल्द ही टाइपिंग के लिए डेट जारी करने जा रहा है। और बता दें कि टाइपिंग की तैयारी कर रहे दोस्तों के लिए एक बड़ी बुरी खबर है कि आयोग इंग्लिश टाइपिंग के लिए 40 वर्ड प्रति मिनट तथा हिंदी टाइपिंग के लिए 30 वर्ड प्रति मिनट 90% एक्यूरेसी के साथ में स्पीड रखा है। आयोग ने 7 साल में जब ये नहीं बता पाया कि टाइपिंग का स्पीड कितना होगा, तो कैंडिडेट इतना हाई स्पीड की तैयारी लास्ट 15 दिनों में कैसे कर पाएगा। आयोग का मंशा नौकरी देना नहीं, सीट खाली रखना है। दोस्तों, यह न्यूज़ दैनिक भास्कर के ऑफिशियल वेबसाइट पर प्रकाशित किया गया है। ध्यान से सुने। बीएसएससी 12,140 पदों पर नियुक्ति के लिए फाइनल की जा रही प्रक्रिया, जाने कब होगी टाइपिंग की परीक्षा। बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी की ओर से प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा का अंतिम रूप देने की कवायद की जा रही है। मुख्य परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद अब टाइपिंग परीक्षा लेने की प्रक्रिया की जा रही है। जाने कब होगी टाइपिंग की परीक्षा व फाइनल परिणाम। दोस्तों, यह पटना से प्रकाशित किया गया है न्यूज़। पटना, नलिनी रंजन। बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा की अंतिम रूप देने की कवायद की जा रही है। मुख्य परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद अब टाइपिंग परीक्षा लेने की प्रक्रिया की जा रही है। इसके लिए पटना के एक परीक्षा केंद्र की ओर से रुचि दिखाया गया है। टाइपिंग परीक्षा के लिए 12 से 15 अप्रैल के बीच परीक्षा तिथि की जा सकती है। दोस्तों, 12 से 15 अप्रैल के बीच में परीक्षा तिथि घोषित किए की बात कही जा रही है। आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बताया कि टाइपिंग परीक्षा के लिए सेंटर चयन की प्रक्रिया की जा रही है। सेंटर के लिए पाटलिपुत्रा स्थित टीसीएस की ओर से अभिरुचि दिखाया गया है। अब इसे फाइनल किया जाएगा। इस परीक्षा केंद्र पर 8,000 अभ्यर्थी की परीक्षा लेने की क्षमता है, लेकिन कोविड नियम को देखते हुए एक दिन में 5,000 अभ्यर्थियों को टाइपिंग परीक्षा लिया जाएगा। 38 प्रकार के पदों पर होगी टाइपिंग की परीक्षा। आयोग के सचिव ने बताया कि आयोग 42 प्रकार के 12,140 पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया की जा रही है। इसमें से 4 पदों पर शारीरिक दक्षता परीक्षा ली जानी है, जबकि शेष पदों पर टाइपिंग परीक्षा ली जानी है। उन्होंने बताया कि वनरक्षी पद की शारीरिक परीक्षा लेने के लिए मेरिट लिस्ट तैयार कर पर्यावरण एवं जलवायु विभाग को भेजी जा चुकी है। पुलिस विभाग के विभिन्न पदों के लिए होने वाली शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए भी पुलिस महानिदेशक को सूची दी जा चुकी है। राजस्व कर्मचारी के 4,000 पदों पर टाइपिंग होनी है। उन्होंने बताया कि टाइपिंग में मंगल फॉन्ट से होगा। अंग्रेजी में कोई भी फॉन्ट चलेगा। टाइपिंग के लिए हिंदी में 30 शब्द प्रति मिनट एवं अंग्रेजी के लिए 40 वर्ड प्रति मिनट निर्धारित रहेगा। दोस्तों, यहाँ साफ साफ लिखा गया है कि हिंदी के लिए टाइपिंग के लिए 30 वर्ड प्रति मिनट तथा अंग्रेजी के लिए 40 वर्ड प्रति मिनट निर्धारित रहेगा, जबकि 10% गलती माफ़ रहेंगे। पंचायत सचिव में टाइपिंग को लेकर सवाल उठाने पर उन्होंने बताया कि विभाग के साथ मंत्रणा होगी। इसके बाद आयोग निर्णय लेगा कि आयोग फाइनल परीक्षा जून में जारी कर देगा। दोस्तों, पंचायत सचिव के लिए अभी उन्होंने मंत्रणा ही कर रही है, जबकि इस जून में फाइनल करने की बात कही जा रही है। ये आयोग के क्या करने का मंशा है? आयोग के ये जॉब देने की मंशा नहीं है। ये साफ साफ आयोग सीट भी अपना बैकलॉग में डालेगी। टाइपिंग वाला तो साफ साफ क्लियर हो गया कि सभी सीट बैकलॉग में जाएगा। कि इतना लास्ट समय में पहले से बताया भी नहीं गया
कि टाइपिंग का टेस्ट का स्पीड कितना होगा, और लास्ट में बताया जा रहा है कि टाइपिंग का स्पीड 40 वर्ड प्रति मिनट इंग्लिश, 30 वर्ड प्रति मिनट हिंदी होगा, जो कि इतना जल्द में कोई भी कैंडिडेट तैयारी नहीं कर पाएगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे है तो लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू।